Welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing matrix and determinants, and this is lecture number 2. And I hope you have already watched part 1 before watching this part 2. So, in matrix, we had discussed in the previous lecture about the type of matrices and what is matrix, what is the order of matrix, and row and column, etc. In this lecture, we are going to discuss about the algebra of matrices. So let us discuss first about the construction of matrices, and thereafter we will discuss algebra of matrices as well. So in last lecture we had discussed about the identity matrix, and here we have left out. And now there is a construction of matrices. So I am going to discuss here construction of matrices. Construction of matrices. मैट्रिक्स का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, तो ये कोई बड़ा इशू नहीं है, बहुत छोटा सा है। एक चीज के कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दी गई होती है और उसके आधार पे एक मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट करना होता है। जैसे एलिमेंट्स एक सर्टेन रूल के जरिए एसोसिएट हो और उस रूल को के जरिए हमें मैट्रिक्स को डिफाइन करना होता है। तो लिखा होता है, जैसे क्वेश्चन है, मान लीजिए कि कंस्ट्रक्ट ए मैट्रिक्स construct a matrix of order two into three such that Aij is equal to I minus j upon I plus j. This is what the definition is given. Now, how to construct the matrix? So, first of all, we will construct a matrix of order 2 into 3. 2 into 3, how to construct this matrix? Solution I am writing here. Let A is equal to, kya likh sakte hain? A11, A12, how many rows? 2 rows only. And there are 3 columns, so there must be 3 columns. A21, A22, A23. Ye ho gaya. अब इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक दिया है कि ए आई जे, सिंस ए आई जे इज इक्वल टू आई माइनस जे अपॉन आई प्लस जे, एंड देयरफॉर एज पर दिस कंडीशन ए 11 कैन बी रिटन 1 माइनस 1 अपॉन 1 प्लस 1 दैट इज 0, ए 12 विल बी 1 माइनस 2 अपॉन 1 प्लस 2 दैट इज माइनस 1 अपॉन 3, एंड ए 13 इज इक्वल टू what will happen? 1 minus 3 divided by 1 plus 3, that is minus 1 by 2, right? Minus 2 by 4, so minus 1 by 2. A21, similarly, we can write A21 is equal to 2 minus 1 upon 2 plus 1, that is 1 by 2 minus 1 is 1 and 2 plus 1 is 3. And A22 is 2 minus 2, that is 0. 2 minus 2, I minus A, 0. And A23 will be what? 0 divided by something is 0. And 2, 3 is 2 minus 3 upon 2 plus 3. What is that? Minus 1 upon 5. So, putting all these value in place of A11 elements, we will get here. And therefore, A is equal to, what type of matrix will come? A11. In place of A11, I can write 0. A12 is minus 1 by 3. A13 is minus 1 by 2. So, minus 1 by 2. A21 is 1 by 3. A22 is 0. And A23 is minus 1 by 5. So, this is the required matrix and that will be the answer. So, इस तरीके के condition के हिसाब से हमें एक matrix construct करना होता है. जो भी लिखा होगा, जैसे यहाँ पे ij को define किया हुआ है कि i minus j upon i plus j, तो हम वैसे ही कर देंगे. जिस ऑर्डर का मैट्रिक्स लिखा होगा उस ऑर्डर का मैट्रिक्स हम कंस्ट्रक्ट कर देंगे। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, आपको ठीक से समझ में आ जाएगा। लिखा है, एक और क्वेश्चन ले लेता हूं, कंस्ट्रक्ट ए मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3 × 2 सच दैट 3 aij ij is equal to 3i minus 2j upon
i plus 2j, like this. So इस तरीके से डिफाइन करना कि ए आई जे इक्वल टू ए. हमें पहले मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा कौन से ऑर्डर का, तो 3 × 2 का. तो 3 × 2 का पहले मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करते हैं. तो सबसे पहले हमें ये करना होगा कि ए लेट ए इज इक्वल टू ए बी एनी मैट्रिक्स, और इसके ऑर्डर होने चाहिए 3 × 2. इसका मतलब 3 रो होने चाहिए, a11 a12 a21 a22 a31 a32. और फिर इस कंडीशन के हिसाब से हमें इन सभी वैल्यू लिखनी है. सो एज पर दिस कंडीशन a11 विल बी 3 × 1 माइनस 2 × 1 अपॉन 1 + 2 × 1, दैट इज 3 − 2 = 1 and 1 + 2 = 3. So a11 is 1/3. a12, what will be that? a12 जो होगा वो होगा 3 × 1 minus 2 × 2 divided by 1 + 2 × 2. So that will be 3 − 4 − 1 and 4 + 1 = 5. Similarly a21 is 3 × 2, in place of i there will be 2 and in place of j there will be 1 upon, what is that, i is what here, 2 plus 2 × 1. So 3 × 2 = 6 − 2 = 4 and 2 + 2 = 4. So what is that, 1. A22 is nothing else but 3 × 2 − 2 × 2 divided by 2 + 2 × 2. So that would be 6 − 4, that is 2, divided by 4 + 2 = 6, so which is 1/3. Now a31 can be written as by definition 3 × 3 − 2 × 1 upon 3 + 2 × 1. ये हो गया 9 − 2 = 7 divided by 3 + 2 = 5. And a32 will be 3 × 3 − 2 × 2 divided by 3 + 2 × 2. So what is that? 9 − 4 = 5 and 3 + 4 = 7. So putting all these value, we will have a matrix. Finally, answer will come, and therefore A is equal to, matrix A is equal to, therefore matrix A is equal to, ये सारी value हम रख देंगे. क्या क्या value आई है ये देख लेंगे. ये आया है हमारा, पहली रो में आया है यहाँ पे 1/3 − 1/5, so 1/3 − 1/5, 1 and 1/3, 1 and 1/3, and this is 7/5 and 5/7, so that will be the answer 5/7. तो ये आंसर हो गया इसका, है ना. इस क्वेश्चन का जवाब ये हो गया, थोड़ा सा इसको ढंग से लिखते हैं. इस क्वेश्चन का जवाब हो गया ये हो गया आंसर. ये हो गया 3 × 2 ऑर्डर का मैट्रिक्स. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस. टू मैट्रिसेस व्हेन दे आर सेड टू बी इक्वल, सो इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस. Equality of matrices, ये है एक टॉपिक कंपैरिजन. टू मैट्रिसेज आर सेड टू बी इक्वल, आर सेड टू बी इक्वल इफ फर्स्ट दे आर ऑफ सेम ऑर्डर. दोनों के ऑर्डर क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए. एंड सेकेंड द कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट, कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स आर सेम, एलिमेंट्स आर सेम, तभी दो मैट्रिक्स इक्वल होंगे. अब आप एग्जांपल के तौर पर देखिए, एक मैट्रिक्स है यहाँ पे लिखा है 2 3 5 7, ये 3 है. दूसरा मैट्रिक्स है लिखा है 2 5 3 5 7. तीसरा मैट्रिक्स लिखा है 2 7 5 3.
ठीक है। अब इसमें से कोई भी दो मैट्रिक्स इसमें से सेम नहीं है, अल्दो सबके ऑर्डर क्या है, सेम है। ऑर्डर सेम होने के बावजूद भी कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट अलग अलग हैं। जैसे इसमें जहाँ 5 है वहां पे यहाँ 3 है ना, इसमें तो 5 उसकी जगह पे है लेकिन जहाँ यहाँ पे 3 है वहां पे यहाँ क्या है, 7 है, तो इसलिए दोनों भी इक्वल नहीं। तो कुछ एलिमेंट्स की इच कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स शुड बी सेम, देन ओनली द मैट्रिसेस आर सेड टू बी इक्वल। अगर कोई और एग्जांपल ले लें, जैसे कि मान लीजिए कि हमने एक और एग्जांपल ले लिया कि पी एक मैट्रिक्स ले लिया जिसमें 2, 3, 5, 7 है, तो हम कह सकते हैं कि ए इज इक्वल टू पी, क्योंकि दोनों के ऑर्डर भी सेम है और कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट भी सेम। कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट सेम होने का मतलब है A11 आर सेम, A12 आर सेम, A21 आर सेम, A22 आर आल्सो सेम। सो देयरफॉर इस तरीके से A इज इक्वल टू बी हो। तो इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस के लिए दो कंडीशंस हैं। कंडीशन क्या-क्या है कि दे मस्ट बी ऑफ सेम ऑर्डर, सेम ऑर्डर का होना चाहिए, और दूसरा क्या होना चाहिए, कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स शुड बी सेम। तो कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट भी सेम होना चाहिए। अब इस पे क्वेश्चन कैसे आते हैं, एक क्वेश्चन करके देखते हैं। क्वेश्चन है इफ 2x प्लस y 3y y प्लस z एंड z प्लस w 2z प्लस w इज इक्वल टू 7, 9 एंड दिस इज 10 एंड 13, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स वाई जेड एंड डब्ल्यू। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों मैट्रिक्स सेम है तो डेफिनेटली कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स मस्ट बी सेम। सो सॉल्यूशन विल बी, सिंस दे आर इक्वल देयरफॉर कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स मस्ट बी सेम, कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स आर सेम। और कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट सेम होने का मतलब है कि 2x प्लस y किसके बराबर होना चाहिए, 7 के, और दूसरा 3y इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, 9। इससे मिल जाएगा y इज इक्वल टू 3। अब y की वैल्यू यहाँ पे रख दें अगर तो x की वैल्यू मिल जाएगी, तो y की वैल्यू 3 रख देंगे तो यहाँ 3 इज इक्वल टू 7 एंड दिस इम्प्लॉय 2x इज इक्वल टू 4, इसका मतलब हुआ x इज इक्वल टू 2 हो गया। अब यहाँ पे y प्लस z है 10, y प्लस जेड इज इक्वल टू 10 है, इसका मतलब है y क्या है 3, 3 प्लस जेड इज इक्वल टू 10 एंड देयरफॉर जेड इज इक्वल टू 7, तो जेड आ गया 7। अब तीसरा इक्वेशन होगा, ये दूसरा इक्वेशन है, ये था तीसरा इक्वेशन है ना, तीसरा इक्वेशन से जेड निकल आया। चौथा इक्वेशन होगा 2z प्लस w इज इक्वल टू 13, बट जेड इज नथिंग एल्स 7 प्लस w इज इक्वल टू 13 and this employee w is equal to 13 and 7 to 14, 13 minus 14 is minus 1. So these all four values are obtained, one y is equal to 3, dusra x is equal to 2 and third one z is equal to 7 and fourth one w is equal to minus 1. तो इस तरीके से आप कंपैरिजन कर सकते हैं और इस तरीके से कंपैरिजन करके आप वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। You can find out the value of all unknown variables by using equality of matrices. तो ये बहुत आसान सा चीज है, इस पे मैं दोबारा बात नहीं कर रहा, आप खुद कर लेना। एक क्वेश्चन लिख देता हूँ जिससे आप खुद कर प्रैक्टिस कर लेना। क्वेश्चन इज लाइक इफ 2x प्लस 3y एंड 3x प्लस y 2z प्लस w and 3z minus w is equal to 13, 7, 6, 10, ऐसा कुछ लिखा है, ये 16 है, ये 10 है। Then find the value of x, y, z and w, ये है क्वेश्चन। अब पिछले क्वेश्चन में हर एक दूसरे से कनेक्टेड था, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ पे ये दो इक्वेशन जो दी गई है, एक एक्स और वाई में ये इक्वेशन है, एक एक्स और वाई में ये इक्वेशन है, जेड और डब्ल्यू में ये इक्वेशन है, और अगला इक्वेशन भी जेड और डब्ल्यू में है, तो ये दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। ये इसके 13 के बराबर होगा और ये 7 के बराबर होगा,
उसी तरह से ये 14 के बराबर होगा और ये 10 के बराबर होगा। तो आप लिख सकते हैं पहला कंपेयरिंग, कंपेयरिंग द लाइक एलिमेंट्स, ठीक है, सॉल्यूशन है कंपेयरिंग द लाइक एलिमेंट्स, वी हैव 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 13 एंड 3x प्लस y इज इक्वल टू 7। अब इसको हमें सॉल्व करना है, 10th क्लास में ऐसा बहुत सारा चीज आपने सॉल्व किया होगा। दूसरा एक तो इसको सॉल्व यहीं पे कर लेते हैं, y की वैल्यू 7 माइनस 3x लिख सकते हैं, तो ये हो गया 2x प्लस 3, y की जगह पे 7 माइनस 3x थर्टीन, तो यहां से मिल गया 2x प्लस 21 माइनस 9x इज इक्वल टू 13, 13 इधर आके माइनस हो गया तो बच गया 8, और ये 2x माइनस 9x इज माइनस 7x, उधर जाके 7x हो गया, x हो गया 8y 7, ये आंसर आ गया, एक वैल्यू की आंसर आ गई। अब y की निकालनी है आपको, सो y कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग 7 माइनस 3x, 7 माइनस 3x 3 इंटू 8y 7, 7 7 जा 49, 49 माइनस 24 इज 25 बाई 7, तो y भी आ गया यहाँ पे, यहाँ पे x आ गया, यहाँ पे y आ गया, दो वैल्यू आ गई x की भी और y की भी, ये दो आ गई। अब z और w की निकालनी है आपको, है ना, किसकी किसकी निकालनी है, z और w की। तो z और w के लिए भी दो इक्वेशन है, 2z प्लस w इज इक्वल टू 16, also 2z plus w is equal to 16 and 3z minus w is equal to 10, like this ye likha hua 3z minus w is 10, now by adding them we will have ye dono cancel ho jayenge, 3z plus 2z is 5z is equal to 26, so z is equal to 26 by 5, ye ek answer aa gaya teesra। ab z ki value yahan pe rakh de तो 2z क्या हो जाएगा, फ्रॉम फर्स्ट ये थर्ड इक्वेशन है, ये फोर्थ इक्वेशन है ना, फ्रॉम थर्ड हम रख देते हैं यहाँ पर 2 इनटू z के बदले 26 बाई 5 प्लस w इज इक्वल टू 16 एंड दिस इम्प्लॉय w इज इक्वल टू 16 माइनस 52 बाई 5, 16 बचे 80 मतलब 28 बाई 5, तो ये आ गया किसकी वैल्यू, w की, W की वैल्यू भी आ गई आपके पास, किसकी किसकी वैल्यू आ गई, Z की आ गई, W की आ गई और X और Y की पहले ही आ चुकी है, तो इसका मतलब सब वैल्यू आ गई, एक ये सब वैल्यू आ गई है चारों, और चारों मिलकर के क्या होगा आंसर। तो आई होप आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, है ना। ओके, नाउ वी हैव टू लर्न स्केलर मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस, स्केलर मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स, ऑफ ए मैट्रिक्स, राइट, एक मैट्रिक्स को स्केलर मल्टीप्लीकेशन करना है। स्केलर मल्टीप्लीकेशन यहाँ वेक्टर स्केलर का क्या मतलब है, स्केलर का मतलब कोई कांस्टेंट क्वांटिटी से, मैट्रिक्स से नहीं, कोई कांस्टेंट क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करना है, तो कैसे करें, तो लिखेंगे लेट ए, ए आई जे be any matrix of order m into n, be any matrix and k be any scalar, scalar का sense यहाँ पर यह है कि कोई constant हो सकता है, कोई constant function भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है, k be any scalar यानी कोई constant, then scalar multiple of a by k is a matrix in which every element of a is multiplied by k multiplied by k, तो ये होगा स्केलर मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स, यानी के ए एक ऐसा मैट्रिक्स होगा जिसमें सारे एलिमेंट को k से मल्टीप्लाई करना होगा,
जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर एक मैट्रिक्स हमने लिख दिया 2 3 0 1 -1 5 एंड 1 0 6 एंड इफ समवन वांट टू राइट 5a, 5 इज ए स्केल है, देन ईच एलिमेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स विल बी मल्टीप्लाई बाय 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15, 5 0 2 0 0, 5 5 5 -5 25 5 0 एंड 30। तो इस तरीके से किसी भी स्केलर से हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये स्केलर कोई कांस्टेंट फंक्शन हो सकता है या फंक्शन हो सकता है या कोई कांस्टेंट हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि हम साइन थीटा से मल्टीप्लाई करें तो सब में साइन थीटा से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करें तो सब में कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो सब में करना पड़ेगा। तो ये है स्केलर मल्टीप्लीकेशन, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। इसके बाद बात आती है अलजेब्रा ऑफ मैट्रिसेस में क्या है। अलजेब्रा, अलजेब्रा ऑफ मैट्रिसेस, ये भी ऊपर वाला भी चीज इसी का पार्ट का हिस्सा था लेकिन फिर भी उसको हमने अलग लिखवा दिया। एक है एडिशन, एडिशन टू मैट्रिसेस ए एंड बी आर कन्फॉर्मल, कन्फॉर्मल मीन्स एग्रीएबल, जस्ट एग्री, टू एग्री फॉर व्हाट, एग्री फॉर एडिशन। सो टू मैट्रिसेस ए एंड बी आर कन्फॉर्मल फॉर एडिशन, फॉर एडिशन इफ दे आर ऑफ सेम ऑर्डर, अगर दोनों के ऑर्डर सेम हो तभी एडिशन हो सकता है। और रूल क्या है, रूल ये नहीं है, रूल है एड कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट, एड कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स, कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट्स को ऐड कर देना है तो ये हो जाएगा एडिशन ऑफ मैट्रिसेस। फॉर एग्जांपल इफ आई हैव अ मैट्रिक्स लाइक 2 4 -1 6 एंड बी इज अनदर मैट्रिक्स ऑफ 3 6 -2 0 देन ए प्लस बी विल बी, व्हाट विल बी ए प्लस बी, ए प्लस बी विल बी 2, द एलिमेंट्स बिलोंग टू फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, सो 2 3 4 6 -1 -2 6 0 and that will come up here 5 10 -3 6 6। so ye answer hai, is tarike se hum kisi scalar multiple addition of matrices kar sakte hain। suppose ek aadmi ko nikalna hai yahan pe 2a + 3b, 2a + 3b nikalna hai isi mein sim, to ab kya karoge, pehle isko to 2 se sare element ko multiply karoge, यानी हो जाएगा 4 8 -2 एंड 12 और फिर बी में 3 से मल्टीप्लाई कर 9 18 -6 एंड 3 टाइम्स ऑफ 0 0 एंड व्हाट विल बी द आउटपुट देन, 4 + 9 = 13, 18 + 8 = 26, -2 + -6 = -8 एंड 12 + 0 = 12। सो ये आंसर है ना। तो कोई स्केलर मल्टीपल करके भी अगर एडिशन करना है तो भी कर सकते हैं, डायरेक्ट एडिशन करना है तो भी कर सकते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से अगर सब्ट्रैक्ट करना है तो हम कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, उसके लिए भी क्राइटेरिया सेम है कि दे शुड बी ऑफ सेम ऑर्डर। सो सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिसेस इज द सेम एज एडिशन ऑफ मैट्रिसेस, ओनली साइन ऑफ सब्ट्रैक्शन विल टेक प्लेस, सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिसेस, subtraction of matrices, matrices are same as addition of matrices, addition of matrices, the only difference is, the only difference is in place of addition, place of addition we will subtract it, subtract corresponding elements, क्या करेंगे, subtract corresponding elements, ठीक है, ये आप लिख लीजिएगा subtract corresponding element। तो addition के जगह पे हम elements का क्या कर सकते हैं, subtraction कर सकते हैं।
अब इसकी भी कुछ करेक्टरिस्टिक हो सकती है, जैसे ए प्लस ए करे ए प्लस ए तो ये नथिंग एल्स बट टू ए हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ मैट्रिक्स। दूसरा ए प्लस बी इज इक्वल टू बी प्लस ए होता है, इसको कहते हैं कोमुटेटिव प्रॉपर्टी, कोमुटेटिव प्रॉपर्टी, राइट ना, दैट इज द ऑर्डर कैन बी चेंज। एंड थर्ड वन इज इफ के टाइम्स ऑफ ए प्लस बी देन दैट विल बी के टाइम्स ऑफ ए प्लस के टाइम्स ऑफ बी, ये नॉट ओनली फॉर एडिशन बट इट विल बी आल्सो फॉर सब्ट्रैक्शन एज वेल, बट ए माइनस बी इज नॉट इक्वल टू बी माइनस ए, वो नहीं हो सकता, ये हो सकता है कि यहाँ प्लस हो तब प्लस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस हो तो माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, पहले के से मल्टीप्लाई करके फिर प्लस कर ले या पहले प्लस करके या माइनस करके फिर मल्टीप्लाई कर ले, बात एक ही है, ठीक है ना। तो दैट इज वन इज स्केलर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, स्केलर है ये और ये दो मैट्रिक्स है, इनकी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऐसी होती है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा एडिशन की प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन ऑफ मैट्रिसेस। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको दिमाग में रखना है और आप आसानी से ऐसे क्वेश्चन कर भी सकते हो। अब हम बात कर रहे हैं कि ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है, क्या होता है ये ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स। इफ ए बी एनी मैट्रिक्स, एनी मैट्रिक्स, देन ट्रांसपोज ऑफ, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स ए, मैट्रिक्स ए इज डिनोटेड एज एज ए टी और ए डैश, राइट ना, डिनोटेड एज दिस, इन विच द रोज एंड कॉलम्स, रोज एंड कॉलम्स ऑफ मैट्रिक्स ए, मैट्रिक्स ए इंटरचेंज्ड, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स ए इज इंटरचेंज्ड, इंटरचेंज जो चेंज हो जाएगा पूरी तरह से, रो की जगह पर क्या लिख देंगे कॉलम और कॉलम की जगह पर क्या लिख देंगे रो। तो ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, अगर एक कोई मैट्रिक्स है और लिखा है 2, 3, 5, 6, -1, 0, अब इसका ए ट्रांसपोज करें तो ये हो जाएगा इस तरह का 2, 3, 5 और 6, -1, 0, यानी पहले मैट्रिक्स 2 × 3 का था, अब मैट्रिक्स क्या हो गया 3 × 2 का। पहली रो को किसमें लिख दिया हमने, पहली कॉलम में, और दूसरी रो को दूसरी कॉलम में, यानी अगर कोई एलिमेंट ए आई जे है तो ट्रांसपोज होकर के उसकी पोजीशन ए जे आई होगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे ये फर्स्ट रो सेकंड कॉलम में, तो अगले में ये क्या है सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, है ना, तो ए आई जे बिकम ए जे आई, ये ट्रांसपोज का तरीका है। ट्रांसपोज करने पर मैट्रिक्स में एलिमेंट का जो ऑर्डर है, जो जगह है, वो चेंज हो जाता है, ठीक है ना। अब कुछ ऐसे होंगे जिनके नहीं भी चेंज होते हैं, जैसे डायगोनल एलिमेंट्स हैं उनके चेंज नहीं होते, ठीक है ना। तो यहाँ पे डायगोनल के सेंस में A11 है और A22 है, इसकी पोजीशन चेंज नहीं होगी, ठीक है ना। तो A11 का पोजीशन चेंज नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं कि इसकी पोजीशन जो है वो पहले जितना था 2 था, अब भी क्या है ट्रांसपोज होने पर 2, A22 यहाँ पर था सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, यहाँ पर भी सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, ये सेम है। So position of diagonal elements will not change. यहाँ पर diagonal ऐसा कुछ defined नहीं है, लेकिन जब i और j बराबर हो तो ऐसी स्थिति में उसको हम diagonal elements कह सकते हैं, but they are not exactly diagonal, ठीक है ना। तो इस तरीके से मैट्रिक्स में ट्रांसपोज करने के बाद रोज जो है वो कॉलम में, कॉलम जो है वो रोज में चेंज हो जाता है। तो ऊपर वाली प्रॉपर्टीज को थोड़ा और अगर एक्सटेंशन दें तो मैं कहूं के इनटू ए ट्रांसपोज प्लस बी ट्रांसपोज इज इक्वल टू के टाइम्स ऑफ ए ट्रांसपोज प्लस के टाइम्स ऑफ बी ट्रांसपोज, या
आप ये भी कह सकते हैं k टाइम ऑफ a का होल ट्रांसपोज प्लस k टाइम्स ऑफ b का होल ट्रांसपोज, ऑल दीज आर सेम, राइट ना। ट्रांसपोज करने पर इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो k टाइम्स ऑफ a ट्रांसपोज प्लस k टाइम्स ऑफ b ट्रांसपोज, ये ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स से निकल के आएगा। तो इस तरीके से कुछ ट्रांसपोज की और करेक्टरिस्टिक होगी, बट उसको आज नहीं पढ़ेंगे, उसको अगली क्लास में पढ़ेंगे, देखेंगे, है ना। आज के लिए अभी इतना ही। पहले लेक्चर और दूसरे लेक्चर दोनों को आप एक साथ देखें, और एक बार नहीं कम से कम दो बार देखें, तब जाके बात ये समझ में आएगी, ठीक है। अगली क्लास ट्रांसपोज पे थोड़ी और बात होगी, तब तक के लिए आप एंजॉय करिए, इसको रिवाइज कर लीजिए, फिर बोलते हैं। गॉड ब्लेस।